الصلاة والسلام على سيد النبي المتقين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الله تعالى في الكلام المجيد الذين آمنوا شبهوا بالدنيا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته بكل هول من الأمثال مقتحم فإن من جودك الدنيا ودورتها ومن علومك علم الله والقلم يا أكرم الخلق قل ما لنا نلوذ به سواك عند غرور الحادث العامي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله صرف ایک بار ذرا محبت کے ساتھ درود پاک حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں پیش کریں اور آپ محبت کو سمجھتے ہیں چلے پھر ذرا بتائیں مجھے محبت سے پڑھ کے کوشش کریں کہ ہمیں یہ انداز آئے کہ ہم پہلی بار ہی محبت سے پڑھیں ہمیں دوسری بار کہنا نہ پڑے ہم نے تھوڑی دیر پہلے نعرہ لگایا تھا تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ آپ کے نعرے کی اور آپ کے درود کی آواز یکساں ہے نعرہ زیادہ زور سے کوئی لگایا گیا کہ درود زیادہ زور سے پڑھا یہ غلط ہے جہاں بولنا چاہیے وہاں بولتے ہوئے علاوہ تو چلو ٹھیک ہے نعرہ ہے لیکن یہاں تو قرآن ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد علاوہ تو یہاں تو قرآن ہے یہاں تو آواز بڑی بڑی اونچی ہے پھر میں کہتا ہوں کہ اقبال نے بالکل ٹھیک کہا یہ نادا یہ مصرع لکھ دیا کہ شوق نے محراب مستی یہ نادان گر گئے سجدے میں جو وقت قیام آیا بولنے کا وقت آتا ہے بولتے نہیں اس لیے اپنا تھوڑا سا انداز بدلیں اور جب درود پاک پڑھنے کی باری آئی بڑی محبت سے پڑھا کریں یہ میں تقریباً اکثر و بیشتر جگہ جا کے اب آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ کی جو محافل ہیں یہ آپ کا تن نہ سمجھا کریں کس میں صرف آپ بیٹھے ہوئے ہیں آپ کو کیا پتہ ہے کس کس ملک کا جاسوس بیٹھا ہوا ہے اور بیٹھتے ہی ہیں آپ کو لکھا جاتا ہے آپ کو دیکھا جاتا ہے آپ کی حرکات و سکن آپ کو نوٹ کیا جاتا ہے ٹھیک ہے نقیب بھائی غصہ نہ کرے جو نقیب صاحب کو کہنے پہ کہتے ہیں میں تو اس کو ویسے ہی کسی خطے میں جانا کرتا کیونکہ آپ کو کوئی نہ کوئی سبز باغ دکھایا گیا ہوتا ہے جڑائیں نکلے گا پھر ایسے ہو جائے گا پھر آپ کر دیتے ہیں یہ مزہ تو تب رہنے کی بس ان کا نام آئے تو بندہ دیوانہ ہو جائے امام کا تقاضا یہی ہے کہ جب ان کا نام آئے بندے کی کیفیت بدل جائے ٹھیک ہے مصرع لکھ دیا کس شوق نے محراب مستی یہ نادان گر گئے سجدے میں جو وقت کا آپ کو دیکھا جاتا ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں میں کہ حضور نبی علیہ السلام کا نام مبارک ہے انہوں نے کیا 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 ان کا درود پڑھنے کا انداز کیسے تھا ان کی آواز کتنی تھی جوش کتنا تھا خوش کتنا تھا خروش اتنا تھا تو کیا پھر وہ بورڈ لے کے بھیجتے ہوں گے پیچھے کوئی کمی نہیں
गाने वापस लाओ अपने। और मुझे सब में जल्दी खुशामदों ने भी बैठा कर दिया, लेकिन बाप कहते कि मुझसे इस गोलू का बैल नहीं माना गया, जहर हलाल को मैं कह न सका कान। उसने सच कहा था, बाप कहते ना वो इश्क में रही गर्मी, ना वो हुस्न में रही शोकी, ना वो गजनबी में तड़प रही, ना वो खुम है जुल्फ। ठीक है जी, आपको गर्मी लग रही होगी, मैं इस बात का कतई इनकार नहीं करूँगा कि गर्मी नहीं है या गर्मी लग नहीं रही है, लेकिन मैं कहता हूँ तेरे सीने में हुजूर की मोहब्बत की गर्मी को कम हो गई है। जब वो गर्मी होती है गर्मी नहीं होती, ये तो कुछ नहीं है, ये आपके नीचे कालीन बिछे हुए हैं, आपके ऊपर पंखे लगे हुए हैं, हमसे फिर भी नहीं पढ़ा जा रहा। तो वाह हजरत बिलाल थे जिन्होंने कोयलों पर लिख के पढ़ा था, कुरबान जाऊँ हजरत सैयदना खुबाब पे जिन्होंने कोयलों पर लिख के पढ़ा था। लिखा एक दिन हजरत खुबाब ने ना हजरत उम्र फारूक के सामने अपनी पुश्त से कपड़ा उठाया, तो लिखा है कि आपकी जो पुश्त थी वो इस तरह थी जैसे प्याज का छिलका होता है, खाल जल चुकी थी क्योंकि आपको कोयलों पर लिखाया जाता था। तो हजरत उम्र फारूक रजी अल्लाह तआला ने उन्होंने हजरत सैयदना खुबाब रजी अल्लाह तआला की पुश्त को चुन लिया, हजरत खुबाब अर्ज़ करते हैं कि अमीर मोमिनीन आपने मेरी पुश्त क्यों चुना? आपने फरमाया मैं इसलिए चुना है क्योंकि ये वो पुश्त है जो मोहब्बत रसूल में जली है। थोड़ी सी चिंगी तो मैं पीछे सुंदरी गया था, वहाँ भी दुरूद पढ़ने का अंदाज इसी तरह करते सर का। मैंने कहा, मैंने कहा जल्दी मुझे ज़्यादा दुख इसलिए होता है क्योंकि मैं आपके माशरे का फ़र्क हूँ, मैं किसी जंगल में नहीं रहता, मैं किसी गार में नहीं रहता, मैं आपके माशरे का शहर से आपको बिल्कुल सीधी शाहपुरा रोड जहाँ मेरा घर है, मैं इसी माशरे का फ़र्क मैं देखता हूँ। नोली के जलसों में भी, पी टी आई के जलसों में, पीपल पार्टी के जलसों, शादियों में भी, तेल में भी मैं देखता हूँ। बात तो जनाब जोश नहीं सवाल आ जाता कभी कभी, यहाँ क्यों नहीं आवाज़ निकलती है? वहाँ वो जो सबसे आखिर में बड़ा बंदा खड़ा है ना, उसमें भी नारा मार देना ताकि एम पी साहब को याद रहे कि मैंने भी नारा मारा था। लेकिन कुत्ते याद रखना, जितने मर्जी नारे मारो उनके होना कुछ नहीं, क्योंकि मियाँ मोहम्मद बख्श साहब ने कहा था, मांगत को लू मंगन वाला है तब हमेशा खाली, उसकी देना दान मोहम्मद जेड़ा आप सवाल नहीं। नारे मारने हैं तो अल्लाह के रसूल के जो बिल्कुल ही लेवल पे मुकाबले पे शेर आया था, जामिया साहब कहते हैं मांगत को लू मंगन वाला रहता हमेशा खाली, उसकी देना दान मोहम्मद जेड़ा आप सवाली। यहाँ लिखने वाले ने क्या लिखा, मंगतों को सुल्तान बनाया मेरे कमली वाला। मैं अपने मौजूद की तरफ आऊँगा और मैं बस आपसे गुजारिश करूँगा हजरत उनके पापा घरों में पढ़ो, बाजारों में पढ़ो, दुकानों में पढ़ो, ठीक है जी, माफी मोहब्बत से। और जो बुजुर्ग होते हैं हजरत उनके फिर अपने अंदाज होते हैं। मेरे दादा फिर मुर्शिद एक बड़ी खूबसूरत बात प्रशाद फरमाया था, अब फरमाया करते थे रोज एक चिट्ठी मदीना पाक भेजे, चिट्ठी दिन रात की ही जरूर पड़ेगा, रोज एक चिट्ठी मदीना पाक भेजे। तो किसी ने की आगे से हजरत फिर की होगी, अब फरमा किसी हजरत जवाब आएगी है, कभी तो साहे पूछेंगे, कभी तो साहेब पूछेंगे कौन खड़ा दरबार है। देखो मैं केड़ा जड़ा रोज ही सानू जड़ा वाले तो याद करता है, कभी तो साहे पूछेंगे कौन खड़ा दरबार है, क्योंकि मामे वाले सुनकर फरमाते हैं कौन देता है देने को मुंह चाहता है, देने वाला है सच्चा असाए कली मशदाए गजब था गिरों का सहारा असाए, वाह क्या जूतो गर्म मैं शहे पत्था दिया, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, तेरे टुकड़ों पे कले है कि ठोकर के उतर जहाँ हम कुछ ढूंढ रहे हैं सिवाय धक्कों के कुछ नहीं मिले। और हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की गुलामी में बादशाहें ही मिलती हैं, आपकी शायद आपके पास लैंड क्रूजर तो ना हो उनकी गुलामी में आ हो सकता ना, लेकिन ये जरूर होगा आप जहाँ जाएंगे कहीं लैंड क्रूजर वाले आसमान के खड़े होंगे।
बादशाही मिलती है। तो मुझे याद है मैं, क्योंकि गालिब ने कहा था ना जी, गालिब कहता है बदल कर भेष फकीरों का वाले तमाशा अहले करम देखते हैं, नबी अलैहिस्सलाम की गुलामी में बादशाही नहीं मिलती है। इसलिए जितने बच्चे मैं आप सबसे गुजारिश करूँगा, पुत्र बोते तक ना खा, आप दिलों के पाप पढ़ा। सूफिया कहते हैं कम अज कम जो तादाद है ना वो 313 है, कम अज कम, ज्यादा तो जितना चाहे कर सकता है, कम अज कम 313 बार तो जरूर हुजूर नबी अलैहिस्सलाम के दिलों के पाप पढ़ना चाहिए। पढ़ेंगे ना जी इंशाअल्लाह, अल्लाह आपको सलामत रखे, अल्लाह आपको बरकत रखे। और दूसरी बात यह है कि जैसे मैंने कहा ना, मैं अपनी तरफ से नहीं कह, मेरे लिए आप कोई भी ना पढ़ो, मैं तो तकरीर करने आया, मैं तो करके जाऊँ लेकिन भाई मैं तकरीर नहीं करने आया, मैं आपके रबी सलाह करने आया। मुझसे इस तरह होते ही नहीं थे कि आप ना पढ़ो भाई, मैं और करने क्या है, मैं ये तो करने आया हूँ मैं, और क्योंकि हदीस भी मौजूद है, हुज़ूर नबी अलैहि सलाम खुद फरमाते हैं, फरमाते हो मानता मजनून, सिर्फ पढ़ना नहीं है बल्कि इस अंदाज से पढ़ना है कि देखने वाला समझे कि ये दीवाना हो गया है। दीवानगियाँ लाओ वापस है, ना दीवानगी हो एक्टिंग ही कर लिया करो, ये एक्टिंग भी बड़ी सोनी है, कम अज कम एक्टिंग ही कर लिया। जब नबी अलैहि सलाम का दुरूद पढ़ो पता लगेगा वाकई दीवाना है। जैसे मैंने कहा ना, अगर यहाँ को किसी का को मामा चाचा बैठा भी हुआ है तो पीछे रिपोर्ट लिख के भेजो भाई, उन बड़े टे ले, लेकिन जब बात आए ना हुज़ूर नबी अलैहि सलाम की, फिर ये कुछ नहीं देखते। यही तो है हमारे पास, इसलिए यहाँ बिल्कुल सुस्ती और अंत मजनून का रंग पैदा कर। हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाही ताला अलैहा, वो छोटा नाम नहीं है, पता हम तो बहुत दूर निकल गए हैं, दस मुहर्रम आने वाला है, चंद चूटियों एक चावल दे खीर, इसके अलावा क्या होगा, बंदा तैयार करेगा दस मुहर्रम के बाद आके, आपके बाद मेरी जमात की छुट्टी भी मांगू सैन, तो मैदान करबला में भी जमात से मांग मिलती है, ये ऐसी कोई बात नहीं होगी। सिर्फ ये सुनाया जाएगा कि सर इमाम हुसैन ने नेदे पे चढ़ के कुरान पढ़ा था, तुमने कभी घर में बैठ के नहीं पढ़ा है, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। सरीरें लगेंगी लगाओ अल्हम्दुलिल्लाह लगानी चाहिए, चावल बटेंगे अल्हम्दुलिल्लाह बांटनी चाहिए, खीरें पकेंगी अल्हम्दुलिल्लाह पकनी चाहिए इमाम हुसैन के नाम की, लेकिन फकत बस इससे आगे कुछ भी नहीं होगा। हम बड़ी दूर निकल आए हैं, हम बहुत दूर निकल आए हैं, हकीकत है जी हम बहुत दूर निकल आए हैं। ये लिखा है कि जब हज़रत शेख ने इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु करबला के लिए रवाना होने लगे, मैं मुख्तसर करूँगा, उस मौसम की शिद्दत को देखते हुए, कुछ वक्त को देखते हुए, क्योंकि मगरिब से के फौरन बाद फैसलाबाद में है जी, मैं दोनों को मद्देनजर रखते हुए मैं मुख्तसर करता जाऊँगा। लिखा है कि जब इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु करबला के लिए रवाना हुए ना, तो एक शहजादी साहब ऐसी भी थी कि जिनको मैदान करबला में जाने की इजाज़त नहीं, अब तकरीबन सारे नाम से आ गया, मैं तो भी वजह से नाम नहीं मिल रहा। और आज भी मदीना तैयबा में वो जगह मौजूद है जहाँ शहजादी साहब खड़ी होकर अपने बाबा इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का रास्ता देखा करती थी। उस वक्त देखा है कि सबसे जो छोटे शहजादे थे ना, हज़रत सैयद इमाम अली असगर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, इनकी उम्र मुबारक 6 माह लिखी गई है किताबों में। आपने भी अपने घरों में इस बात का मुशाहदा किया होगा कि अगर बहन थोड़ी सी बड़ी हो ना, तो अगर कोई छोटा भाई हो तो मैंने बड़ा प्यार करती है अपने भाई से, और मेरे घर में इस वक्त ये रंग मैं बताते खुद देख रहा हूँ, मेरी बड़ी बेटी है 9 साल उसकी उम्र है, मेरा छोटा बेटा इब्राहिम 2.5 साल है, अब उसके बीच में एक और बेटी भी है जिसकी उम्र 5 साल है आयशा, लेकिन आयशा को इब्राहिम से प्यार नहीं है क्योंकि वो भी खुद छोटी सी बच्ची है, लेकिन जो असमा है ना जिसको थोड़ी सी सेंस आ गई हुई है, वो छोटे भाई से बड़ा प्यार है। बल्कि अगर जी कुछ ऐसी बातें हैं जो मुझे भी समझ नहीं ना आती तो मैं उससे पूछना, बताओ इब्राहिम क्या कह रहा है, बिल्कुल साफ सही बताती है इब्राहिम इस वक्त ये कह रहा है। मैं एक दिन बैठा सोच रहा था यार इसको समझ कैसे आ जाती, तो जवाब मेरा मियाँ मोहब्बत की भी एक अपनी जबान होती है, मैंने बहुत मोहब्बत करती है अपने भाई से, खुश भी होता हूँ देख के और साथ दुआ भी करता हूँ, या अल्लाह आज बहन तो मोहब्बत कर रही है लेकिन या अल्लाह जब भाई की बारी आई तो इसे भी तौफीक देना। तो मैंने देखा जब भाइयों की बारी आती है बड़े सख्त साबित होते हैं, भूल जाती है सारा कुछ, एक प्लाट पीछे सारा कुछ खोल देते हैं, ये मेरी आपी थी, ये मेरी पैकी थी, इसने मेरे पैम्पर बदल दिए, इसने मुझे उठाया है खिलाया है लोरियाँ दी हैं, इसने
एक प्लाट के लिए भाई सब कुछ भूल जाते हैं, सब कुछ है। मैंने देखा मास्टर शायद ही को भाई हो, इसने वाकई भाई बन के दिखाया हो, बाकी मैंने देखा भूल जाते हैं। वही यही तुम्ही आज से 100 साल पहले मियाँ साहब ने दर्द लिखा था किसी बहन का, जिसकी माँ नहीं थी, बाप नहीं था, सिर्फ भाई था। मियाँ साहब ने दर्द लिखा था किसी बेटी का, क्या अफरमाते में पीन चढ़ावन गई तो टूट गई मेरी वंगा, मैं पीन चढ़ावन गई तो टूट गई मेरिया वंगा, माँ आँदी तो और चढ़ाती वीरों को मगदी पई मैं संगा। तो मैं कहता हूँ यहाँ अगर कोई ऐसा भाई बैठा ना माँ बाप नहीं है, तो मैं कहूँगा भाई तुम्हें तो माँ भी बनना था, बाप भी बनना था, तुझसे भाई नहीं बना गया भाई। मोहब्बत कर ना को प्लाट माँ के पेट से लेके आया, ना किसी ने कब्र में लेके जाना, प्लाट यहाँ ही रह जाना है। हाँ जी मोहब्बत करो। और आज हम जिनका दिन मनाने बैठे हैं तो दर्द ही मोहब्बत का दिया है। क्या आपको मौला मुश्किल कुशा याद नहीं है जब यहूदी से लड़ रहे थे, गिरा लिए नीचे, तलवार हवा में लहराई उसकी गर्दन उतारने के लिए, उसने चेहरा मुश्किल कुशा की बेअदबी करना, आप सीने से उठ खड़े हुए, फरमान जा चला गया। मुझे उज्जियत करता है हजरत, इतनी लड़ाई के बाद आपने गिराया, उतारे कर दें, क्यों जाने दे रहे हैं। फरमान निकल चला था, बोल करता है हजरत वजह आपने फरमाया पहले तुझसे अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए लड़ रहा था, अब तूने मेरे चेहरे पर थूका है, अब लड़ाई अली की जात की बन गई है, और अली का तरीका नहीं आज तक अपनी जात के लिए किसी को कुछ नहीं कहा है, तो नाम अली कर रही है, दावा तू करे कि मैं अली का मानने वाला हूँ, क्योंकि तू लोगों से लड़ता फिर मुझे बात की सब। अच्छा जी इससे भी आगे जाओ, अब्दुलरहमान इब्ने मलजम बाद में मुलजम पड़ा, बाद में मलजम पड़ा, खारजी मलऊन फासिक फाजिर जहन्नमी, इसने मौला मुश्किल कुशा को शहीद किया, नमाज पढ़ते हुए आप पे वार किया, अबू फिरोज लुलू उसने खुदकुशी कर ली, ये गिरफ्तार हुआ, मौला मुश्किल कुशा चारपाई पे थे, आपकी बारगाह में पानी का प्याला पेश किया गया, आपकी नज़र उसके चेहरे पे पड़ी, डरा भी था घबराया भी था, फरमाया पहले इसको पानी पी, अब्दुलरहमान इब्ने मलजम के पास पानी का प्याला ले जाया गया, बहुत सा दिल में मुश्किल कुशा के लिए, उसने समझा शायद पानी में जहर मिलाया गया मुझे मारने के लिए, उसने पानी पीने से इनकार कर दिया, प्याला उसी तरह वापस आया, आपने मुखातिब करके फरमाया अब्दुलरहमान है जी जीते, जे तू अली दे घर का पानी पी लेंदा, अली ने उतनी देर जन्नत में नहीं जाना था जितनी देर पहले तेरे आर्डर ना करवा लेता है। हम 10 मुहर्रम से क्या सीखा, हमने अहले बैत से क्या सीखा, हमने मुश्किल कुशा से क्या सीखा, बेगाने तो बेगाने भाई भाई को नहीं बुलाता। अल्लाह जी माँ ने की सुलेमान ने नहीं, मेरा वैसे कोई भाई नहीं, लेकिन अल्लाह ने बड़े भाई है तेरे सारे भाई बैठे हैं, लेकिन मैंने कहा ना मैं इसी मुआशरे का फर्क, मैंने बचपन देखे लोगों क्या होना जी घर में मूली वाला पराठा बदला, तो बड़े भाई ने ये कह के अम्मी को इनकार कर देना, नहीं अम्मी ये ठहर दी छोटा बस आन दे आधा इकट्ठे खाऊँ, होता नहीं घर में आलू वाले पराठे पकने तो छोटे ने इनकार कर देना, नहीं अम्मी ठहर दो थोड़ी देर, बड़े भाजी नो आ लेंगे आन के इकट्ठे खाऊँ, कैसा होता है बचपन कैसी मोहब्बत होती है, जैसे बंदा थोड़ा सा बड़ा होता है बंदे को 100,000 500 प्लाट मरला कनाल की समझ आ जाती है, फिर क्या होता है कोई भरा जिसे बगैर कभी आलू वाले परौंठा भी सीखा, फिर बंदा वो गलमा करता है, फिर बंदा वो केस करता है, फिर बंदा उन्हें धरू के कचहरी करता है, क्या हो गया वजह कोई जो इकबाल नहीं कही थी माशा शर्म कोई जो इकबाल नहीं कही आजाद रह गई रूहे मिला ली ना रही फलसफा रह गया तलखी ने गिरा ली ना रही बड़े लंगर बैठे लेकिन पुत्र मैं आप जोड़ के गुजारिश करूँगा कैमरा लगा पता नहीं किसी क्रिप कार्ड के बाद मुझके क्या क्या फतवा देना है कि मिसबाही साहब ने 10 मुहर्रम के लंगर का इनकार कर दिया है, पता नहीं क्या फतवा देनी है उन्होंने मुझे, ज़रूर लंगर पकाओ लेकिन पुत्र असल गल है ये आओ इस 10 मुहर्रम पर इरादा करें नमाज नहीं छोड़ी भाई खुशते मुल्क लम्हा बैठी है मैंने कहा ये जो 10 मुहर्रम को हुआ ये 9 मुहर्रम की रात को हो जाना था, लिखा है इमाम अली मुकाम अपनी तलवार से टेक लगाए खैमे के बाद पहरा दे रहे थे आपकी आंख लग गई नाने जान की जिला नाने जान की उधर आके हजरत सैयदा ज़ैनब ने आपको जगाया
यजीदी फौजों के घोड़ों की आवाज़ खैमों के बिल्कुल करीब से आ रही। आपने हज़रत अब्बास को भेजा, आपने फरमाया इनसे पूछो जाकर तुम्हारा क्या इरादा है। उन्होंने अपने इरादे जाहिर कर दिए। आपने फरमाया इनसे जाकर कहो कि जो तुमने करना हो तो तुमने करने का, बस अहले बैत को एक रात नमाज पढ़ने के लिए दे दो। उस रात अहले बैत ने नमाज़ें पढ़ी थी, उस रात अहले बैत ने कुरान पढ़ा था, उस रात अहले बैत ने कायम किया था, उस रात अहले बैत ने अल्लाह के हुज़ूर खड़े होकर रात गुज़ारी थी। आज 10 मुहर्रम आए ही गुजर गए लेकिन कयाम नहीं, मस्जिदें फिर वीरान, कुरान हमने छोड़ दिया। बताओ जी यहाँ बैठे बैठे कितना कुरान पढ़ते हो, बताओ। मैं इतनी गर्मी में आपकी खुशामद नहीं करने आई, इतनी दूर से चल के मैं कल से सफर नहीं हूँ, मंडी बहाउद्दीन से बच्चों को पता मैं फजर के वक्त आया, थोड़ा सा सोई है, फिर मैं समुद्री चल, मैं आपको खुशामद नहीं आपकी करनी है। मैं आप सब बच्चों से पूछने लगा, उलामा से सवाल नहीं है, इनका तो सारा दिन इसी दिन में गुजरता है। नबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कहा कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनका सारा दिन इसी काम है। मेरा आपसे सवाल है, आओ सारे इमाम हुसैन की आदमी इकट्ठे हुए, डालो अपने अंदर एक नज़र और जब दो जवाब सारे, कितनी देर हो गई है कुरान खोलने, साल 6 महीने आजा रह गई, रूहे बिना नहीं गई, फलसफा रह गए, तलखीने जाने नहीं गए, थे तो आवा वो तुम्हारे। मैं कहता हूँ ये थे हुज़ूर वो सियादत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में किसी ने सवाल किया, हज़रत आपके मुजाहिदों की इब्तिदा क्या थी। फरमाया अब्दुल कादर ने लगातार 14 साल हर रात एक टांग पे खड़े होकर एक कुरान पाक तिलावत की, आज हमने कुरान छोड़ दिया, आज हमने कुरान छोड़ दिया। खुलो कुरान इस दफ़ा खोलने, 10 इमाम हुसैन की याद में खोल लेना यार, आपका भी कल्ब मुबारक ठंडा होगा। कुरान खोलना इमाम हुसैन की याद, हुज़ूर आपने तो नेज़े पे चढ़ के पढ़ दिया थे लोग, मैंने आज आप याद में कुरान उतर, कोशिश करना 10 मुहर्रम को एक नमाज भी ना जाए, वो सारी नमाज पढ़ना। ये बड़ी बड़ी मोहब्बतों के रिश्ते होते हैं, लेकिन क्या होता है जो ऑलरेडी फिर नोटा नहीं तो प्लाटा नहीं समझ आएंगी, फिर कख नहीं देता। बल्कि हज़रत एक दफ़ा मुझे एक बच्ची का फ़ोन आया बेटी का, मैं बड़ा मोहताज हूँ इस हवाले से, मैं टेलीफोन पर बेटियों से बात नहीं करता, बहुत मोहताज। बच्ची ने इब्तदा इस बात से की, हज़रत कुछ ना आगे से कलाम फरमाइएगा, बस मेरी बात सुन लीजिएगा। मैंने कहा बेटी बोलो। उसने कहा मेरे भाई जुमे में आपके मुक्तदी हैं, सिर्फ जुमे में मेरे भाई को इतना कह दीजिएगा कि मेरे वीर मेरे भरा की हो जाए, सिर्फ एक प्लाट पूछो, वो भी मैं मजबूर हूँ क्योंकि मैं मेरा खामिंद है वो मुझे नहीं करने देता, नहीं तो मैं अपने वीर पे ऐसे कई प्लाट बार दूँ, मैं मजबूर हूँ खामिंद कहता, क्या मैं वो बहन नहीं। कॉलेज जाते हुए कोई लड़का भी गंदी नज़र से मुझे देखता था तो आप उसका सर फाड़ दिया करते थे, आज एक प्लाट के लिए आपने एक केस कर दिया। हर महीने कचहरी जाती हूँ, जज भी गंदी नज़र से देखता है, वकील भी गंदी नज़र से देखता है, सारी कचहरी भी गंदी नज़र से देखती है, क्या होता है। आज हम अहले बैत से कल भी तौर पर दूर गए, मैंने देखा ये अहले बैत पर, मैंने देखा उनको जिनके दिलों में अहले बैत की मोहब्बत की दिए जा रहे हैं, मैंने देखा उनको, तो लोग ही बड़े सदी होते हैं, वो तो लोग ही बड़े बचपाल होते हैं, बहुत बड़े लोग होते हैं। हाँ जी है ही, ये अल्लाह आपको मदीना तैयबा ले जाए, अगर वहाँ आपका किसी सऊदी ड्राइवर को ना कहना, किसी बंगाली को ना कहना, अगर वहाँ आपका कोई पाकिस्तानी जानने वाला हुआ ना उसको कहना, चल 10 रियाल बाद भी मिल जाए लेकिन चलो तुम्हें ले जाएगा कम से कम, दूजों का ना खाना है, उसको कहना यार मुझे उस मकाम की ज़ियारत करा जो मदीना पाक में हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल्लाबिदीन रज़ियल्लाहु ताला आज भी है, वो मकान आ रहा है। जैसे सऊदीया वालों की आदत है, उन्होंने उस आदत को वहाँ भी रवा रखा जो उन्होंने जन्नतुल बकी शरीफ के साथ किया, वो उन्होंने उस मकाम के साथ भी किया, उसको मिसवार कर दिया।
बस एक छोटा सा कमरा है, ये जितना मेरा सोफा है कुछ बड़ा हो सकता है, इतना ही कमरा रह गया। उसके इर्द गिर्द लोहे की बड़ी बड़ी सुराख लगी हुई है, लेकिन यह है कि उस कमरे का जो दरवाजा है ना उसके ऊपर आग की प्लेट लगी है जिसके ऊपर लिखा हुआ है बैतुल हुज़्न, ख़ाम का घर। ये हो नहीं सकता, अगर तक आपके दिल में अहले बैत की मोहब्बत है तो आपको उस घर के सामने खड़े होकर रोना है, आपको खुद ही नहीं समझ आएगी आप क्यों रो रहे हैं, लेकिन आंखें छम छम बरसेंगी। दो बार अल्लाह ने मौका लाया किया, एक बार तुम गाड़ी से उतर नहीं सकी, कुछ उतर खड़ा था, मैंने कहा ये कुछ इतना बर्पा करेगा। दूसरी बार, पहली बार फरागत थी, हम खड़े हुए तो सलाम भी पढ़ा है नहीं, और छम छम आंखें बरसी। तारीख में बड़ा कुछ लिखा है उस मकान के वाले से, एक तारीख लिखती है कि जब हजरत शहीद में इमाम ज़ैनुलाबिदीन रज़ी अल्लाह तआला को वापस तशरीफ लाए मैदान करबला से, फिर आपने मदीना तहिय, ये काफ़ी बाहर है मदीना पाक से घर, आपने फिर मदीना में सुकूनत इख्तियार नहीं की, आपने फिर मदीना पाक से बाहर आप उस घर में सुकूनत इख्तियार की। मैंने कहा मुख्तसर करूँगा, वो लिखा है कि यज़ीदी सिपाही आया वहाँ और उसने हजरत से पनाह चाही, आपने उसको पनाह दी, तीन दिन तीन रातें रखा, जब जाने लगा तो हजरत ने जाते उसे कसीर माल भी अनायत फरमाया। तारीख लिखती है थोड़ा सा आगे चल के ना वापस आया, राकेश करता है हजरत लगता आपने मुझे पहचाना नहीं, आप फरमाए तेरे दिल में ये बात कैसे है, बस करता है हजरत अगर पहचान लेते तो अपने वालिद और अपने भाई उनके कातिल को घर में तो ना रखते और जाते हुए इतनी कसीर रकम तो ना देते हैं। आपने बड़ा तारीखी जुमला इरशाद फरमाया, आपने फरमाया सुन में जब तूने मेरे बाबा हजरत सैयद इमाम हुसैन पे तलवार का पहला वार किया था मैं तो तब का तुझे पहचान था, बात सिर्फ इतनी है वो तेरा किरदार था या मेरा किरदार है, किरदार किरदार की तरह देवी भी बड़ी है, खीर भी बड़ी है, सबीले भी बड़ी लगी, किरदार किरदार सच कहा था थे तो आबा वो तुम्हारे मगर तुम क्या हाथ पे हाथ धरे मुंतजर फर गया। चलो ये कल दिन हजरत उमर फारूक का उस दर पे भी आज देते हैं, हजरत सैयद उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं मेरी कोशिश रही मैं अबू बकर को सब कर दिया, लेकिन फिर एक दिन आया जब हजरत उमर फारूक खुद फरमाते हैं अबू बकर को सब कर तो दूर ऐ उमर काश तो अबू बकर के सीने का एक वाल ही होता है, अबू बकर तो अबू बकर है, अबू बकर तो अबू बकर है। अबू फरमाते हैं मैंने सब का हक अदा कर दिया, मेरा अबू बकर वो है जिसका हक अल्लाह अदा कर दिया, जनाब सैयद मसीह के अकबर खलीफा अव्वल फरमाते हैं हमेशा कोशिश की सब करते हैं लेकिन नहीं ले जा सकते। फरमाते हैं मदीना पाक के मदाफात में एक अम्मा जी थी जिनका आगे पीछे कोई नहीं था, आंखों से अंधी थी, जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसकी खिदमत की ड्यूटी अपने ज़िम्मे रखी थी, आप रोज़ तशरीफ़ ले जाते जाके झाड़ू देते ताज़ा पानी भर के लाते ताज़ा पानी लाते आटा गूंथते सालन बनाते रोटी पकाते अम्मा जी को खिला के मदीना पाक वापस आ जाते। जब कहीं तशरीफ़ ले जाते तो किसी की ड्यूटी लगाते, जब कभी किसी कस्बे में होते या वैसे उस नबी अलैहिस्सलाम की गुलामी में होते किसी की ड्यूटी लगाते, जनाब उमर फारूक फरमाते हैं आप किसी की ड्यूटी लगा रहे थे मैंने सुन लिया, आप तो तशरीफ़ ले गए और फरमाते मैंने उस शख्स से कहा तूने नहीं जाना और इरादा ये था कि आज मैं नहीं आऊँगा, और इस अंदाज से आज खिदमत कर दे रही है कि अम्मा जी खुश हो के कहें कि खिदमत तो आज ही और फरमाते मैं मुकर्रा वक्त पर चला गया, पहले जाके आहिस्ता आवाज़ में सलाम अलैकुम कहा ताकि अम्मा जी अभी ना पहचाने, जब खुद होगी खुश होगी पूछेंगी फिर खुद ही कहूँगा मैं तो उम्र फरमाते पहले जाके झाड़ू भी कहा आए क्या रंग भरे थे महबूब ने अपने यारों में, वो छोटी शान नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरे बाद कोई नबी नहीं, अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो मेरे उम्र में ये वसफ मौजूद है मेरा उम्र नबी होता, छोटी शान नहीं है लेकिन क्या है एक अंधी बूढ़ी अम्मा के घर जाके झाड़ू दे रहे फरमाते ताज़ा पानी भर के लाए आटा गूंदा सालन बनाया रोटी बनाई सालन बर्तन में डाला रोटी रखी अम्मा जी के पास गया अम्मा जी को उठा के बिठाया एक नवाला तोड़ा उसको सालन में डुबोया अम्मा जी के ऊँटों से लगाया कि अम्मा जी खा अफरमाते बस
घंटों से नवाबे का लगना था, मैं जब बोल पड़े आज अबू बकर नहीं आए, आज अबू बकर नहीं आए। फरमाते मैं बड़ा हैरान हुआ कि भाई इमाम के लिए तो मरूफ है कि इसको नज़र नहीं आता, लेकिन इसको तो नज़र आता है, क्योंकि अगर इसको नज़र नहीं आता तो इसको किस तरह पता चल गया कि अबू बकर नहीं आए। फरमाते ये सवाल मैंने हज़रत अबू बकर के वाले श्यामा जी से किया, मैंने कहा जी आपको तो नज़र आता है। वो अम्मा जी आगे से कहती आने वाले अल्लाह की इज्जत और अज़मत की कसम मुझे नज़र नहीं आता। फरमाते मैंने कहा अम्मा जी फिर किस तरह पता चल गया अबू बकर ने, अगर तुमने फारूक फरमाते उसने मुँह खोल के दिखाया तो उसके मुँह में दांत ही कोई नहीं था। वो कहती है आने वाले पता इस तरह चला क्योंकि मेरे मुँह में दांत नहीं है, मैं नवाला जवा नहीं सकता। जब वो बकर आते हैं तो पहले नवाला अपने मुँह में डाल के ना उसको नरम करते हैं, उसको चबाते हैं, जब वो नरम हो जाता है फिर उसको मेरे मुँह में रखती है, मैं निकल जाती हूँ। आज जब सख्त नवाला होंठों से लगा ना मैं समझ गई होगा हुआ जब वो बकर नहीं है, है? थे तो आबा वो तुम्हारे, थे तो आबा वो तुम्हारे, मगर तुम क्या हो हाथ पे हाथ धरे मुंतजर फरमा। अरे हमारे दामन में लड़ाई के अलावा कुछ भी नहीं था, बल्कि मैं तो कहता हूँ मुझे लगता है पाकिस्तानी कौम दो गोलियां सवेरे गुस्सा खाँदी, दो गोलियां दोपहरी खाँदी, तो उन सर तो बाद शुरू कर चली गई, तो दो गोलियां रात में खाँदी खादियाँ गुस्से। अच्छा देव हाँ जी अब जी तुम बताइए गोलियों का गुस्सा है, क्योंकि पाकिस्तान की सबसे बड़ी जरूरत है लेकिन गोली घर घर आग लगती है, भाई भाई को बहन भाई को नहीं बुलाती, भाई बहन को नहीं बुलाती। मोहल्ले में 10 काल है तो मैं 8 से ऐसे ही बोलता हूँ, गुलाब है मैं पहनता ही बदलो बदलो। बोला मुश्किल कुशा के लिए लिखा है, आप अपने दरवाजे के बाहर बैठे रो रहे थे, आप अपने दरवाजे के बाहर बैठे रो रहे थे, एक गुलाब गुजरा वो खड़ा हो गए, बस करता मोला क्यों रो रहे, समय लगता है अल्लाह अभी तो नाराज हो गए, बस करता है अगर अल्लाह जमाने से नाराज हो सकता है अभी से नाराज नहीं हो सकता, आपने समय नहीं लगता है हो गया, बस करता है हुजूर किस तरह, आपने फरमाया 40 दिन 20 दिन गुजर गए अली के घर में मेहमान ही नहीं आए, इससे बड़ी दलील हो क्या हो सकती है। मुझे किबला की सबसे ज़्यादा जो इस ईद पे मसला पूछा गया है और जो हर ईद पे पूछा जाता है क्या साइन गोश देना जायज़ है कि नाजायज़ है, कुर्बानी का गोश्त, तो मैं जुमे में रोकूँ मैं क्या बड़ा प्यार हो गया कौन सा है तेरे मरने से तेरा भरा रहा है कभी वो पूछे है मैं कुर्बानी कर रहा तो मैं अपने भरा नहीं बुलाना मेरी कुर्बानी जाए हैं उसके लिए उसका कोई नहीं साइन है ना बड़ा कौम में प्यार हो गया गैर मुसलमाना कौम में बड़ा प्यार हो गया है तेरा भरा किया एक प्यो की लाद एक माँ के ढेड़ चल रही हो एक माँ के सीने को गुजार ले साइन है ना बड़ा कौम में प्यार हो गया गैर मुसलमाना कौम में बड़ा प्यार हो गया होना लोगे कुछ दिन की गोश्त देना जायज है कि नहीं जाए वो जिन्हें जायज है 10 साल हो गए उन्होंने तू कभी दिता नहीं है तेरे घर खाना पके सारे आ रहे हैं भाई तेरा आ नहीं रहा कोई पुत्र बदलो खुद बदलो खुद को बदलो खुद को बदलो खुद को बदलो खुद को। मैंने जुम्मे में भी हदीस सुना है आप इन मामलों को बड़ा लाइट ले रहे हैं ये लाइट नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह की कसम वो मोमिन नहीं है, अल्लाह महबूब का तो एक बार कहने काफी था और सहाबा की जान ले गया एक बार कहने में तो महबूब ने फिर दूसरी बार फरमाया आपने फरमाया अल्लाह की कसम वो मोमिन नहीं है, फिर आपने तीसरी बार भी फरमाया आपने फरमाया अल्लाह की कसम वो मोमिन नहीं है, सहाबा की तो जाने निकल गई भाई कौन है वो, इसके लिए महबूब खुदा 3 बार फरमा रहे हैं वो मोमिन नहीं है, हैं सहाबा ने उसकी महबूब अलैहिस्सलाम को कौन है इसके लिए अल्लाह के महबूब 3 बार कह रहे हैं वो मोमिन नहीं है। आपने फरमाया वो शख्स जिससे उसका हमसाया तंग हो जिससे उसका मोहल्लेदार तंग हो हाँ जी ना ही मामलों को इतना लाइट लो जी। मैंने कहा ना आप जिस दर पे जाओगे आपको मेरे भी मिलेगा हजरत सैयदना इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला पता नहीं वो अंदाज कहां चले गए गुम हो गए वो अंदाज हजरत तारीख क्या की है मैंने देखा जब हजरत सैयदना इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला का इंतकाल हुआ आपके जिस्म
मुबारक से जब कुर्ता उतारा गया आपकी पुश्त पे बकायदा निशान मौजूद था, जिसे हम अपनी पंजाबी जुबान में चट्टी कहते हैं। जब आप तसलसल से कोई काम करें वो काम अपना नाम छोड़ जाता है, वो अपना कोई ना कोई छाप छोड़ जाता है, आपकी पुश्त पे निशान मौजूद था। बातें शुरू हो गई, ये तो शहजादे हैं, और शहजादे भी कैसी शान वाले, ये सवारी भी महबूबे खुदा के कंधों पे किया करते थे। आपकी पुश्त किस चीज का निशान है? जो पास गुलाम खड़े थे वो रो पड़े, आपने फरमाया इमाम ने वादा किया था कभी मेरा राज ना खोलना, लेकिन आज बात इमाम की शान शौकत की है, तो सुनो फिर ये निशान उन बोरियों की है जो रात के अंधेरे में इमाम हसन अपने कंधों पे उठा के यतीमों के घरों में छोड़ने जाया करते थे। आज किलो चीनी का छापर देना, लेकिन सारा जड़ा वाला कट्ठा किया। आज जनाब एक किलो आलू में छापर देना, सारा मीडिया लगा है। पहले गरीब की गरीबी का जनाजा निकलेगा, पहले यतीम की यतीमी का जनाजा निकाला जाएगा, पहले सबको बताया जाएगा कि यतीम है, सबको बताया जाएगा ये गरीब है, सबको बताया जाएगा इसका बाप नहीं है, सबको बताया जाएगा। फिर क्या होगा? फिर इसको एक किलो चीनी का छापर मिलेगा। पढ़ रहा था उस दिन हजरत सैयदना इमाम हसन रजी अल्लाह तआला की खिदमत में एक शख्स अपनी मुश्किल रिटर्न लिख के लाया, अपनी मुश्किल रिटर्न चिट्ठी पे लिख के लाया। आपने उसके हाथ से चिट्ठी पकड़ी और गुलाम को बुला के कहा इसको इतने हजार दिरहम दे दो। वो चला गया। गुलाम अर्ज करता है आपने चिट्ठी भी नहीं पढ़ी, वो दे दिया। आपने फरमाया तू क्या चाहता है कि मैं चिट्ठी पढ़ता रहता हूँ, उतनी देर मेरे सामने बैठ के जलील होता रहता है? और कल जब हसन अल्लाह की बारगाह में पेश होता तो अल्लाह मुझसे पूछते हैं हसन ये तुमने क्या किया? एक परेशान बंदा तेरे सामने आया था, तू बैठ के चिट्ठी पढ़ता था, इसलिए मैंने चिट्ठी नहीं पढ़ी, बगैर चिट्ठी पढ़े अता कर दिया। बदलो बहुत कुछ है उस, मैंने कहा मैं सबसे ज्यादा जिसकी कमी नहीं है अपने भाई से मोहब्बत करो, माफ करना सीखे। देखो ये मैं हदीस सुनाते हैं बाबा साहब, हजरत सैयदना अनस रजी अल्लाह बादने रसूल है, 10 साल नबी अलैहिस्सलाम आप फरमाते हैं ये ताए रसूल जी अनस में भी वक्त आया मैंने गुलाम खरीदा है। मैंने कहा ना जी बादशाहियाँ मिलती हैं, बाबा आप फरमाते हैं मैंने गुलाम खरीदा। अब जाहिर है कि गुलाम था गलती करता था, आप फरमाते समझ नहीं आती थी क्या करें, सजा दूँ के ना कहते मालूम नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में आते आके अर्ज की महबूब ये आपकी अता है कि आपके अनस ने गुलाम खरीदा है, गलती करता है, बताएं कितनी बार माफ़ कर दूँ भी सदा आए हैं। आपने फरमाया अनस तू जितनी बार चाहता है ना कि तेरा अल्लाह तुझे माफ़ कर दे, तू भी उसको कर दिया है। मोहब्बत जब पुत्र ऐसे लड़िया बैठा था रहने बैठता मन माफी थी। और मैं बच्चों को बताता हूँ मैं दो बार बैठ गई, दो बार मुझे मौका मिला बैठ गया। मैं ये नहीं कहूँगा कि सारे ही हैं अच्छे, लेकिन मैंने कसरत इसी तरफ आई है कि मैं अगर ये किसी को टकरा किसी से टकरा गया ना जाती हुई सड़क पे किसी गोरे का टकरा गया मैं तो बदलो वो माज करते हैं सॉरी सॉरी सॉरी। मैंने बड़ा देखा 80% लोगों को इस तरह देखा, कुछ ऐसे मिले जिन्होंने नहीं किया। तो मुझे ज़रा सही तसीम है जो पाकिस्तान के बाजे जाए किसी ने अन्ना है उनके पास निसाई नहीं है, तिरमिज़ी नहीं है, रियाज़ुल सालिहीन नहीं है, फिर अंदाज है हमारे पास सब कुछ है अंदाज है। हम अजरी सफ़र करते हैं बार दफ़ा रोड कुछ तंग होने की वजह से इस तरह का मामला बनता है कि एक को जिन्होंने पंजाबी से कहते हैं दिफना पे फिर गड्डी लगनी है। मैं अगर खुद दूँ मैं फिर भी कर देता हूँ, अगर साथ बच्चा ड्राइव कर रहा हूँ उसको भी कह देता हूँ, लेकिन जी हूँ तो इंसान दिल करता है यार ये शुक्रिया करें या चल नहीं देख स्माइल नहीं दे रहे, लेकिन पता नहीं होता है जिन्होंने राह दे ना वो छोड़ा बंदा मैं भाई मोह मतलब एक स्माइल देने से आपका कुछ नहीं कम होगा, आपका कद छोटा नहीं हो जाएगा,
अपने आप में नेकी की है, उसका शुक्रिया अदा करने से आपका काम छोटा नहीं हो जाएगा बल्कि और बढ़ जाएगा। क्योंकि वह तुझ से मन तशा व तुझे नशा, लाओ यही बातें अपने आप। अगर किसी ने आप आपके लिए रास्ता छोड़ा है तो अगर आप उसको एक स्माइल देंगे तो आपका कुछ मिल जाएगा, आप छोटे नहीं हो जाएंगे, आपका कद नहीं छोटा होगा बल्कि आपका कद और बड़ा हो जाएगा। क्योंकि नजरी बड़ी शरीर है जिन्होंने किसी मुराद दिता है ना वो छोटा ही बनता है भाई मौली लाओ ये बात। ये इस 14 अगस्त में 75 साल हो जाने पाकिस्तान में, लेकिन आपके सामने है पाकिस्तान, आपके सामने है पाकिस्तान। मेरे कोई ठंडी हवा मेरा वतन वही है, 50 लाख जाने गई थी, 90 लाख बेटियों की उत्तर इज्जतें हुई थी, ये पाकिस्तान में हमसे मौजूद है। और आज देख लो 75 साल होने को है वो पाकिस्तान में, पीने को खालिश दूध नहीं है, खाली अच्छा गोश्त नहीं। और मैं कहता हूँ हमारे खानदान में इनको क्या पता है, ये 1983, ये 1970, 1971, ये 1992, ये 1994, ये सन 2000, 2001, 2000 भी इनको क्या पता है पाकिस्तान कैसे बदलता है। इनके लिए तो शुगर का दिन होगा, ये उस दिन मुंह रंगेंगे, वो बड़ी बड़ी सी आफतें बाजार में खरीद लेंगे और सारा दिन ये शहर में दलदला करते रहेंगे। इनको क्या पता पाकिस्तान, इनको क्या पता 50 लाख शहादतें क्या होती है, इनको क्या पता 90 लाख बेटियों की इज्जतें लूटी थी। इनको इनके लिए तो शुगर होगा ही, इनको तो दिन मिलेगा शुगर मनाने के लिए, ये मोटरसाइकिल की पीपनियां निकाल देंगे और सारा दिन ये मोहल्ले वालों को आजाद करेंगे। इनको क्या पता। मेरे खानदान में किबला जी एक अमानी थी, ये पीछे भी उनका इंतकाल हो गया, क्योंकि हम मुहाजिर गुजर हैं, हम मुहाजिर हैं, ये जम्मू से आना, मेरे जो दादा मुझे हिजरत करके है, मेरे वालद साहब की पैदाइश पाकिस्तान की 1953 में, मेरे दादा अबू जम्मू से हिजरत करके गए, तो जाहिर साहब बड़े आए। हमारे एक अम्मा जी हिजरत करते हुए ना वो बेटा था उनका एक छोटा, वो छीन लिया रास्ते में, छीन गया जान बचाते हुए उनका वो बच्चा, उंगली जो है ना निकल गई है। 93 साल हजरत जी अम्मा जी की उम्र हुई कमो पेश, जितनी देर वो पाकिस्तान रही हजरत उन्होंने रात को अपने घर का दरवाजा किसी को बंद नहीं किया, उन्होंने रात को अपने घर का दरवाजा किसी को बंद नहीं करना जितनी देर गुजारी। मुझे क्या कि दरवाजा बंद नहीं करने देती तो हो सकता है मेरा पुत्र आए तो दुआ देकर वापस कर तेनों की बता चौदह कर तेरे लिए तो शुगर है, तेरे लिए तो मौज मस्ती का एक दिन होगा, पर तू करे तुझे क्या पता पाकिस्तान क्या है। यागर को बाबा जी बैठे हैं जिनकी उम्र को 80 है या 80 से ऊपर है, जिन्होंने देखा हो इज्जत को, जिन्होंने देखा हो पाकिस्तान बनते हो, तो कभी उनसे बैठ के पूछ वो तुझे बताएंगे। और मेरा इसमें बकायदा क्लिप मौजूद है, पहली बार है मैंने जिद करके अपने वालद साहब से डॉन कॉर्वस की शूज ली, डॉन कॉर्वस की शूज, वालद साहब अफसर थे एक बार गाड़ी लेके दिए, लेकिन जब स्कूल लेके दिए तो रो पड़े। मैंने कहा मैं कबूल अगर पैसे का इशू मुझे नहीं करना, जिन्हें मेरे बुजी रखी कह रही नहीं मुझे पैसे का इशू, मैं अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ने मैंने पैसे देते हैं कि हमारे अपने पुत्र को डाउन कॉल वास्ते शूज ला गए। मैं क्यों भी मान लगे पुत्र जो उसी जगह करके आए तो ऐसी पीछे बहुत तमीज है, फिर पाकिस्तान जाके ऐसी इन्नी गुरबत देखी। मेरे बुरी फरमाने ने मेरी उम्र 14-15 साल हो गई, मैं कभी शलवार नहीं सिखाई, पैसे इंसान की शलवार की सी अमीर हुई कमीज आनी नमी करके सो आगे दें सन वही शलवार का काम करता। क्यों क्यों आए थे तुम्हें, क्या वहाँ आसमान नहीं है, क्या वहाँ गोंगलू नहीं होते, क्या वहाँ हवा नहीं चलती, क्या जम्मू में दिन नहीं निकलता, क्या जम्मू में तारे नहीं है, सारा कुछ था। क्यों आए थे मेरा पाकिस्तान, इस्लाम का पाकिस्तान, कुरान का पाकिस्तान, लेकिन बताओ कहाँ है इस्लाम में, बताओ ये 75 साल हो गए पाकिस्तान को कहाँ है इस्लाम, इसी बाजार में आपको इस्लाम नजर आया, बल्कि अगर ये बाजार को तो छोड़ो आज आज मेरे ऊपर इस्लाम कोई नहीं, अपने चेहरे देखो ये इस्लाम वाले चेहरे हैं, अपने लिबास देखो ये इस्लाम वाले लिबास है। फिर
बाद वहीं लाऊंगा, बाद फिर वहीं लाऊंगा। आधा रह गई रूहे बिना नींद, फलसफा रह गया तरकीने ले जाती है, तब बदल दिया मैं आप पाकिस्तान, मैं पाकिस्तान, मैं बदलूंगा पाकिस्तान, मैं नहीं बदलूंगा पाकिस्तान नहीं। फिर जी फिर अहबाब कुछ इतराज तो नहीं जी, कुछ उन पर क्या करें, मेरे पंजाब यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर साहब हैं, वो जापान गए कहते वहाँ लेक्चर था, कहते मैंने एक लेक्चर दे दिया, अब जोर के बाद एक और लेक्चर था, कहते मैं लेक्चर दे के बाहर निकला, मुझे मेरे पास कार्ड था जहाँ मैंने आगे जाना था, कहते मैं जापानी टैक्सी ड्राइवर खड़ा था, कहते मैंने उसको कार्ड दिखाया, कहते मैं गाड़ी में बैठ गया, उसने गाड़ी का मीटर ऑन कर दिया, कहते थोड़ा सा आगे जाके उसने गाड़ी का मीटर ऑन कर दिया, मैं बड़ा हैरान हुआ, इन्हें मेरे से अड़ा कड़ा प्यार आया कि मैं फ्री लैके चला मीटर ही बंद कर सकता, कहते वो आगे से गया उसने एक यू टर्न लिया फिर वापस आया एक जगह उसने मीटर फिर ऑन कर दिया, मैं बड़ा हैरान हुआ, कहते बड़ा जहाँ जगह वहाँ पहुँचा लोग खड़े थे उन्होंने मेरा इस्तकबाल किया, कहते जिसने मुझे बुलाया था ना जापान इसकी दावत पर मैं गया था, मैंने उसको कहा मैंने कैसे जाने ना देंगे इसको रोको, टैक्सी ड्राइवर को उसको रोक लिया गया, और फरमाते मैंने सारी बात उसको कही और मैंने कहा इसको बताओ भाई क्या हो गया, तो जापानी टैक्सी ड्राइवर जवाब क्या देता है, कहते जब ये मेरी टैक्सी में बैठा मैंने मीटर ऑन कर दी, थोड़ा सा आगे जाके यू टर्न था लेकिन बस मेरी तवज्जो नहीं रही, मैं वो यू टर्न ले नहीं सका, पर अगला यू टर्न जाके बहुत आगे था, अब इसमें उसका कसूर तो नहीं, कसूर तो मेरा, इसलिए मैंने मीटर बंद कर दिया, आगे से यू टर्न लिया, फिर उसी मतलूबा जगह पे आया जहाँ के यू टर्न पहला मैंने लेना था, वहाँ मैंने आके फिर मीटर ऑन कर दिया, बुरा थे, मैं ये नहीं कहता कि कुली तौर पे सब कुछ खराब हो गया, बल्कि मैं जिस दिन पहले दिन पंजाब यूनिवर्सिटी गया था दाखिला लेने के लिए, मैं क्योंकि तब वहाँ बसें चलती थी जरा नंबरों वाली बसें, मैं बस उतरा, अब आगे मैंने हॉस्टल जाना था, मैंने एक रिक्शे वाले को खड़ा करके कहा, मैंने कहा यार फलानी जगह जाना, उन्होंने कह रहे थे 300 रुपया लगेगा, मैंने ठीक है मैं बैठ गया, वो जो जी मुझे घुमाता रहा ला के उसने मुझे हॉस्टल उतारा, वो जब एक डेढ़ हफ्ता दो हफ्ते मैंने गुजारे कुछ रास्तों से आशनाई हो गई, तो एक दिन मैं उसी जगह चला गया जहाँ उस रिक्शे वाले ने मुझे बैठाया, तो पता लगा कि उस जगह तो मेरा हॉस्टल से 2 मिनट के रास्ते पे बदली, आओ बदली, अब ज़रूरत है ये बदलने की पाकिस्तान, ये बदलेगा जी, मैं बच्चों से कहता हूँ कि बड़ी बड़ी ए क्लास की ऑफरें हैं भाई से, इस भाई साहब कितने टाइम लाया करने लगे बाहर, मुझे आज भी सूफी बरकत साहब की वो बात याद है, जब एक वक्त आएगा जब पाकिस्तान की हाँ में कवाम आलम की हाँ, पाकिस्तान की नाम में कवाम आलम की नाम आएगा जब, बड़ी जल्दी आएगा इंशाअल्लाह, बड़ी जल्दी वो वक्त आएगा, बस ये वो शहजादी साहब मदीना तैयबा है, सबसे छोटे शहजादे मामे की असर बड़ी मोहब्बत थी, ज्यादा तो नहीं मिली लेकिन दिल काट रहा था क्योंकि भाई जा रहा, मुख्त सर्जी में लिखा कि आप आगे बढ़ी और आपने दर्जे मामे की असर दी अल्लाह ताला ने को साथ निपटाया, इमाम हुसैन मुबारक आपके कान में पूछा तो लिखा है कि इमाम असर दी अल्लाह ताला ने अपनी बहन के पास आ गया, ठीक है इमाम हुसैन सारा मंजर देख रहे थे, लिखा आप भी आगे बढ़े और आपने भी इमाम असर रदी अल्लाह ताला के काम में कुछ कहा, इमाम साहब फिर वापस आ गए, अभी बड़ी हैरानी है ये क्या होगा, मुख्तसर लिखा है अर्ज करती हैं बाबा कि आपने क्या कहा असर रदी अल्लाह ताला के काम में कि मेरी गोद में से आपकी गोद में चले, आपने फरमाया मेरी बेटी पहले तू बता तूने क्या कहा था कि मेरी गोद में से तेरी गोद में चला गया, तो शहजादी साहब अर्ज करती हैं बाबा मैंने इतना ही कहा था, वो ये नहीं असर तू कैसा भाई है, बाबा की बहन तो साथ करवाला जा रही है और तू अपनी बहन को मदीना के लिए छोड़े जा रहा है, तो मैंने ये कहा तो ही मेरे पास आ गया, बाबा आपने क्या कहा सुनो मेरे पुत्र मेरे बच्चे को नौजवान है सुनो ये करवाला है ये करवाला है, आपने क्या कहा, तो मामले हुसैन फरमाते मेरी बेटी मैंने भी इतना ही कहा था ये इसका तू मदीने रुक रहा है मेरे साथ करवाला नहीं जाएगा, अगर वहाँ मैदान करवाला में
अल्लाह ने तेरे बाबा हुसैन से 6 माह की कुर्बानी मांगी तो तेरा बाबा क्या करेगा है। लेकिन अब क्या है, आजान रह गई, रूहे बिलानी नहीं, फलसफा रह गया, तरकी नहीं रहा। तो पुत्र कोई ना समझे कि वो करबला में खा कुछ नहीं सकता, ये अनोखी दास्तान है। बंदा कर सकता हो तो ऐसे भाजी के कर सकता है, करता है कोई हम जी बात करते हैं जहां आपसे होता कुछ नहीं। ऐसा मर्द कलंदर शायद आपको नजर आए जो कर सकता हो तो ना हो, लेकिन मेरे हुसैन वही है जो कर सकते थे लेकिन फिर भी नहीं किया। जहां बड़ी बड़ी बातें नहीं सुनने को मिलेंगी ये, लेकिन कमाल लिखा दे जी मियां मोहम्मद बख्श साहब, आप क्या फरमाते हैं, कमाल जी कर दी ताकत हमने और न लाया। पानी मांग लिया मैं कड़ा माने पुत्र जो मेरे मामू हुसैन तो पानी मांग कर लिया। शिमर इतनी जगह हो गया था, इवन इजाद इतनी जगह हो गया था कि मामू हुसैन पे पानी मांग करता था। मैं कहता हूँ वो छोड़ो, उस वक्त रूए जमीन पर जितने काफिर थे इकट्ठे हो जाते, इमाम हुसैन पे पानी नहीं बंद कर सकते थे। पानी बंद नहीं हुआ, इमाम हुसैन ने पानी खुद भी छोड़ दिया। इसने मेरी सुन्नत को तर्क किया, वो मुझ में से नहीं है।
इसलिए उधर जितने मुंडे बैठे थे बच्चे हाथ जोड़ के जेड़े बड़े बैठे थे उतने तो मैं हाथ नहीं जोड़ा उतने तो मैं थोड़ा गुस्से ना कहा रखो बच्चे लिया सिर्फ एक एक, एक बुढ़ी को खुश करने तुम्हें रखनी है। चलो जी आपस में बैठे हैं मेरी कोई ऐसी आदत नहीं बिल्कुल फ्रैंक मोड है कोई और वजह तो उसके बता दो उसमें भी गुफ्तगु कर लो दाढ़ी ना रखन दी जो और वजह है पूछ के करो जी गल जी मैं हरीश भाई साहब झूठ ना बोलो मैं बुढ़ी वाला कोई मानदा नहीं इतने और को वजह है उसके दस बोलो तो जो सिर्फ बुढ़ी नहीं दाढ़ी रखन दिया कि मैं बुढ़ी नहीं सोहना लगना तो फिर तू कि कमजदार तू कि छोटी सोचता वा बुढ़ी नहीं तो सोहना लगना चाहता महबूबे खुदा नहीं सोहना लगना चाहता छोटी सोच ठीक है मैं भी बुढ़ी हाँ पर तेरी बुढ़ी चाल तेरे मुँह ना धोए तो लाए ना तू ही ना उनको तीनों तेरे ले शाबा कहते महबूब जिस गली में से गुजर जाते थे गली भी मुअत्तल हो जाया करती थी है जी है कितने तेरी बुढ़ी यार कितने महबूब है खुदा मुख चांद बदर शाशा चल के लाख मुरानी है काली जुल्फ ने आंख मस्तानी मखमू रखी है हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम उधर पर यहूद के कहते जब हुजूर मदीना तशरीफ लाए मैं आपकी ज्यारत करेंगे कहते जैसे ही आपके नजर चेहरे मुबारक पे पहली नजर पड़ी मैं बेसाब था कह उठा कोई ऐसा सोना चेहरा किसे सच्चे नहीं हो सकता है देखने वाले कहा करते हैं अल्लाह अल्लाह देखने वाले कहा करते हैं अल्लाह अल्लाह याद आता है खुदा देख के सूरत तेरी है हमारे शक्ति कर दिला बता फरमाती हैं वो जनाने मिस्र जिन्होंने हजरत यूसुफ को देख के उंगलियां काटी और काट के ये नहीं कि रो पड़ी बल्कि फिर क्या कहती हैं कुरान क्या कहता है वक्ता नहीं दिया हूँ वकुलना हाशा लिल्ला हिमा हाजा बशरा इन हाजा इल्ला मलकुन करीम फरमाती हैं वो मिस्र की औरतें जिन्होंने हजरत यूसुफ को देख के अपनी उंगलियां काटी अल्लाह की इज्जत की कसम अगर वो मेरे महबूब को देख लेती तो अपने दिल काट लेती है इसीलिए तो किसी ने कहा था ऐ ज़ुलैखा इनको निस्बत अपने यूसुफ से न दे ऐ ज़ुलैखा इनको निस्बत अपने यूसुफ से न दे इन पे सर कटते हैं दाएं मरों के उंगलियां हैं उसे देख के कटोइयां भी तो उंगलियां ऐसे बगैर देखिए गाजी मुमताज कादरी शहीद है ऐसे बगैर देखिए गाजी इल्मुद्दीन शहीद है ऐसे बगैर देखिए गाजी आमर चीमा शहीद है ऐसे बगैर देखिए ये आपकी नहीं समझ आ रही इतनी देरी कैसे आप कर लोगे कल ये दाढ़िया चेहरा लेके आप नबी अलैहिस्सलाम के सामने चले जाओगे ये बता जाएगी कैसे बतला होगी इसी बच्चे जितने बच्चे हैं सब मिला सुन आशिक सोई हकीकी जेड़ा कतल माशूक दामन डर ना छोड़े मुख ना मोड़ सह तलवारा खन थोड़ा सा आपको बता दूं कतल माशूक दा भी की क्योंकि अभी मेरे पास 6 मिनट बाकी हैं ठीक है जी कतल मशहूर दल थोड़ा कोशिश करूंगा आपको समझ आ जाए कतल मशहूर की इस सिलसिला आगे नक्शबंदियों में बहुत बड़ा नाम है हजरत मजहर जाने जाना है काजी सनाउल्ला पानी पत्ती रहमतुल्लाह तआला के आप शायद और काजी साहब ने अपने पीर मुर्शिद के नाम पर फिर तस्वीर मजहर तस्वीर कर मुख्तसर उसमें हजरत ने लिखा है कि आपकी जो सोजा मोहतरमा थी ना हजरत मजहर जाने जाना वो लिखा है कि वो बड़ी सख्त मिजाज थी जुबान में बड़ी सख्ती थी अक्सर वो पेशतर हजरत के लिए भी बड़े बड़े तख्त भी उन्हें कह दिए करते लेकिन हजरत ने सबको कह रखा था ये जो कुछ कहे इसको कुछ नहीं कहे लिखा है एक दिन हजरत का एक मुरीद काबुल से आया आपने खानकाह में को काम उसके जिम्मे लगाया वो काम कर रहा था बीबी साहब आप उस पठान को पूछती हैं ये तो क्या कर रहा है उसने कहा मुझे पीर साहब ने कहा है पहले तो खान साहब की हुई फिर तोपों का रुख जोजा मोहतरमा ने पीर साहब की तरफ कर दिया भाई सबको अपने पीर से प्यार होता है वो पठान जो है ना वो अपने लिए तो बर्दाश्त कर गया लेकिन जब हजरत के लिए सब जुमले आए बर्दाश्त नहीं हुआ तलवार उसने लगा रखी थी
उसने जनाब तलवार को और डाला और मैं उनसे पैर खींच गर्दन उड़ाने की कि मेरे शहर की बेदबी कर रही है। हजरत को बदलिए कश्म खबर हो गई और भागते हुए आए। बीबी साहब का हाथ पकड़ा है और बाहर ले गए, पठान का हाथ पकड़ा बाहर ले गए। बाहर जाकर पीर साहब भी रो रहे हैं, मीन भी हो रहे हैं। जब कैफियत संभली ना तो मुरीद पूछता है, हजरत आप इतने बड़े शहर थे, अगर इस सामने पहाड़ पर नजर डालें तो सुरमा कर दें, और एक और रात आपकी शान में इतनी मुस्लह। अरे अब आगे से फरमाते हैं, मैं मुजाहदे कर रहा था कुरबे का ही पानी के। एक दिन गैब से आवाज़ आती है, मजहर हम तुझसे राजी हैं। कहते मैंने सरदार शुक्र अदा किया। कहते फिर आवाज़ आती है, मजहर तेरी तरह हमारी एक और बंदी है, हमें राज़ी करने के लिए बड़ी कोशिश करती है, हम उससे भी राजी हैं। बस उसमें एक है वह जुबान की बड़ी कड़वी है, कभी तुम हमारे भी उससे निकाह कर देना, हम तुझसे और राजी हैं। अब हो गए आप फरमाया गुस्ताखी तो दूर, मैं नज़र इस पर डालूँ इसको बोलना भूल जाए, लेकिन क्या करूँ मैं अपनी याद से जारी निभा रहा हूँ। शेख सोई हकीकी जेड़ा कतल मशहूर दा बंदी, दर ना छोड़े मुख ना मोड़े, सह तलवारां खन्ने चित वाल देखे आज महीन, लगे उसे बने सच्चा इश्क हुसैन अली दा, सिर दे पर राज ना बने है। इतनी गर्मी में बैठी है और उतर सारे तैयार कर बैठे आज के बाद नमाज बोला। मेरी मिल्लत के रोजे में लिखा हुआ है अलीपुर शरीफ औलादे पाक हैं, वहाँ लिखा हुआ है जान जाती है तो जाए नमाज न जाए। और जिन्हें पुत्र काके बैठे थे पुत्र ठूठियाँ भी वंडो, खीरा भी वंडो, सबीना भी दो, लेकिन पुत्र असल मुल कहना जे है कि और अदा कर दी आए तो बाद इमाम हुसैन के नाम की रखी नहीं लवानी है। मजा आएगी, मजा आएगा, मजा आएगा। आओ अपने अंदर वाले जिंदगी लड़ी कि तू लड़ना है जनाब की जा जा वड़दा मंदिर मसीती का दीवाना अपने विच बड़े ही नहीं आखे पीर भूले शाह उड़दियां पढ़ने जड़ा घर बैठा उन्होंने पढ़े ही है जी। आओ तरह कर के उठिए है सामना और यस करता है अल्लाह जी साहब लेना है ते अन्ना करियस निगाहे मुस्तफा पे ना आप आज कुछ कर ली ममा अलीना इल्ल बला।